ये गमला 3 पार्ट में टूट चुका था, इसको हमने रिपेयर कर दिया है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब मैं इसमें इंग्लिश आईवी प्लांट लगाने जा रही हूँ। ये मनी प्लांट की तरह ही बढ़ता है और बहुत खूबसूरत दिखता है। ये बेल की तरह हैंगिंग प्लांट भी लगा सकते हो और इस टाइप से भी लगा सकते हो। आपको बता दूं कि इसकी प्रोपोगेशन कटिंग से भी हो जाती है। हम गार्डनिंग फ्रीक लोगों को बहुत सारे गमले चाहिए होते हैं, इसलिए हम कुछ ना कुछ करके इनको जोड़ ही लेते हैं। लिंक दे दिया है, आप देख लीजिए कैसे जोड़ा हमने गमले को। ये गमला 3 पार्ट में टूट चुका था, इसको हमने रिपेयर कर दिया है।